राज्य मुस्लिम खाटीक संस्थेकडून पूरग्रस्तांना गोमातेसह शेळा बोकडं आणि किराणा किटचे वाटप बीडच्या गेवराई तालुक्यातील पिंपळगाव कानडा येथील पूरग्रस्तांना राज्य मुस्लिम खाटीक संस्थेचे राज्याध्यक्ष हाजी अरफात शेख आणि राज्य उपाध्यक्ष जावेद भैया कुरेशी यांच्या उपस्थितीत गोमातेसह शेळा बोकड आणि किराणा किटचे वाटप करण्यात आलेलं आहे अनेक शेतकऱ्यांचे पशुधन वाहून गेलेलं आहे तसेच संसार उपयोगी वस्तूदेखील पुराच्या पाण्यात वाहून गेलेले आहेत त्यामुळे त्यांना दिलासा देण्यासाठी राज्य मुस्लिम खाटीक संस्थेकडून ही मदत वाटप करण्यात आलेली आहे प्रत्येकाला वाटतं आपल्या घरासमोर चारचाकी दुचाकी गाडी असावी मात्र शेतकऱ्यांना वाटतं आपल्या दारात गोमाता असावी त्यामुळे पूरग्रस्तांना मदत केलेली आहे अशी प्रतिक्रिया राज्याध्यक्ष हाजी अरफा शेख यांनी दिलेली आहे देखिए कैसा है ये एक इंसानियत का एक बहुत बड़ बड़ा पैगाम पूरे देश भर में पहुंचाने के लिए खास तौर पर यह हाजी अरफा शेख यहाँ पहुंचा है मैं यहाँ का भूमिपुत्र हूँ महाराष्ट्र का रहने वाला हूँ राज्य मुस्लिम खाटिक समाज सेवा संस्था जो पिछले कई सालों से महाराष्ट्र के अंदर हमारे बुजुर्गों ने इसको बनाई पिछले कई सालों से मतलब पीढ़ी ने पीढ़ी दूसरी तीसरी चौथी पीढ़ी हम जो देख रहे हैं कि हम शेतकड़ी के पास जाते बकरा खरीदते हैं जंगलों में जाते बकरा खरीदते हैं और मंडियों में जाके बेचने का खरीदने का काम करता है तो ये खाटिक समाज की तरफ से हमने कुछ चार रोज पहले मुंबई शहर के अंदर मीटिंग लगाई और मीटिंग में हमने एक ऐसा फैसला लिया कि ढग फूटी जो होने की वजह से शोलापुर में भीड़ में जालना में जिस तरीके से ये जो एक इतना बड़ा हादसा हुआ जिसके वजह से शेतकारी भाइयों का माँ का जो एक बहुत बड़ा नुकसान हुआ तो हमने सोचा कि इस एक कार्यक्रम लिया जाए कटेगा नहीं बटेगा कि ये खाटिक समाज के लोग कुरेशी बिरादरी के लिए रोज दुकान पे जाके बकरा काटने वाले लोग आज बकरा बांटने के लिए निकले गौ माता बांटने के लिए निकले ये एक सोच है कि आने वाली नस्लों को भी एक इस तरीके की एक मैसेज दिए जाएंगे कि आज मैं अध्यक्ष होने के नाते कि आने वाले कल के अंदर इस वक्त पे हमारे दौर के हमारे कौम के लोगों ने ऐसे अपदात स्थिति में ये डिसीजन लिया था इसीलिए हमने पूरे मंडियों में मुंबई में देवनार में कल्याण में हर मंडियों में ऐलान किया कि अपने अपने पास से एक एक व्यापारी ने एक एक जोड़ी बकरा हर जिले के अंदर जहाँ जहाँ ये हादसे हुए उस जगह पे गौ माता इनको जाके देना चाहिए हमने देखा कि मुंबई शहर के अंदर हमने हर आदमी को देखा कि एक बड़ा आदमी सोचता कि मेरे घर में बी हो नॉर्मल आदमी सोचता कि मेरे वहाँ इनोवा हो और मिडिल क्लास का आदमी सोचता कम से कम मोटरसाइकिल हो लेकिन शेतकड़ी सोचता कि मेरे घर के बाद एक गऊ माता हो एक बकरी की जोड़ी हो तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि उसको किस तरीके से खुशी दे सरकार की तरफ से तो, तो मदद आ रही है पर जिस तरीके से हम भी इंसानियत के नाते एक राज्य मुस्लिम खाटिक समाज सेवा संस्था के नाम पे हम कुरेज बिरादरी ने मैं हाजी राफा शेख आज पूरे महाराष्ट्र भर में जावेद भैया कुरेशी को हमने मीटिंग में कहा उन्होंने कहा सबसे पहला मैं अब मेरे जिले के अंदर भीड़ में करना चाहता हूँ क्योंकि ऑलरेडी मैंने वहाँ किट वगैरह बांटी है लेकिन ये प्रोग्राम सबसे अद्भुत है महाराष्ट्र में आप बाकी के जिले में बाद में करो पहले मेरे जिले में करो इस तरीके की आवाज़ जावेद भैया कुरेशी ने दी ये अपने आप में बारी हमारे हमारे संगठना के वाइस प्रेसिडेंट और यहाँ के संपर्क नेता है और उन्होंने कहा कि ये मुझे पहला वक्त दो और इस तरीके से करेंगे और हम इनके साथ में पहुँचे और लोगों को गिन के जिसके घर में ये हुआ है जिसके ये हादसा हुआ है उन्हीं जरूरतमंदों तक पहुँच के राईट लोक का काम आज सकाळपासून आम्ही जे हिरापूर इथं पिंपळगाव इथं आलेले तर हेचे अदोगर आठ दहा दिवस अगोदर आम्ही सर्वे करून गेल तर ह्याच्या अदोगर किट वाता केली आम्ही इथं काही माती बहिण काही लोकांनी आम्हाला सांगितलं लो होतं की तुमचे अध्यक्ष हाजी अरफा साहेबाला सांगा का आमचे असे प्रश्न आहे मी म्हणलं शंभर टक्के मी त्यांचे पैसे तुमचे निरोप देतो आणि त्यांना सांगतो त्यांना सांगितलं आणि पुन्हा मी डबल इथं हे गावात पुन्हा अं गायमात दहा घेऊन आले शे शेड्या काय किट दहा पंधरा घेऊन आले कीट आणले दहा पंचवीस ते सबने आमचे राज्य मुस्लिम खातीकच्या वतीने आम्ही हाजीबाई मिळून समजे काम मार्ग पाडा लागले आता हे जिल्हा झालं तर दुसरा जालना जिल्हा आहे परवनी वन जिला है लातूर जिला है आता समझे जिला थामी असा पूर्ण वाटप करत फिरणार पूर्ण हाजी साहेब नाव बेरे रिपोर्ट एसपीएन मराठी बीड